सब्सक्राइब कीजिए पीआर क्रिएशन चैनल को और बेल आइकॉन को ज़रूर से प्रेस कीजिए जिससे आपको हमारी लेटेस्ट वीडियोस की जानकारी मिल सके। हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं आपको सिंपल सिलाई मशीन से पीको करना बता रही हूँ। तो टाइम को वेस्ट ना करते हुए चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए, जिस भी कपड़े पर हमें पीको करना है सबसे पहले उसे काट कर सीधा कर लें। आपकी साड़ी है, दुपट्टा है या कोई भी कपड़ा है जिस पर हमें पीको करना है उसे काट कर सबसे पहले सीधा कर लें। उसके धागा वगैरह हैं उन्हें काट कर अलग कर दें। देखिए, अब साड़ी को मैंने काट कर सीधा कर लिया है। हमें जिस कपड़े पर पीको करना है उसे हमें उल्टा लेना है और उल्टी तरफ चौक से निशान लगाना है जिससे वो बिल्कुल बराबर फोल्ड हो और कहीं से भी ज़्यादा कम फोल्ड ना हो और हमारा कपड़ा तिरछा ना हो। देखिए, ऐसा थोड़ा थोड़ा सा आप निशान लगाते रहिए ऐसे। अब आप अपनी उंगलियों पर थोड़ा सा पानी लगा लीजिए जिससे कपड़ा आसानी से फोल्ड हो जाएगा और इसको इस तरह अंदर की तरफ थोड़ा थोड़ा फोल्ड करना है। पहले स्टार्टिंग में हमें धागे को कपड़े में अटैच करना पड़ता है। एक दो बार आप सिलाई लगा दें इस तरह। जहाँ तक हमने निशान लगाया है वहाँ तक हमें कपड़े को फोल्ड करना है। ऐसे थोड़ा थोड़ा फोल्ड करें। अब हमें मशीन के पैरों को ऊपर करना पड़ता है ऐसे और थोड़ा थोड़ा फोल्ड करते हुए आगे पीछे करते हुए एक एक टाँका लगाएं और कपड़े को फोल्ड करते जाएं। शुरू के 3-4 टाँके हमें धीरे धीरे लगाने पड़ते हैं। 3-4 टाँके लगाने के बाद हमें हाथ में पकड़ने के लिए थोड़ा सा कपड़ा मिल जाता है जिससे हम आसानी से पीको कर सकते हैं। फिर हमें टाँके को धीरे धीरे कपड़े को आगे पीछे करते हुए एक एक टाँका सावधानी से लगाना है। और हाँ, आपको धागा सेम कलर का ही लेना है जिस कलर का आपका कपड़ा हो। मैंने धागा दूसरे कलर का लिया है ताकि आप लोगों को मैं वीडियो में अच्छी तरह से दिखा सकूं। अब आपको कपड़ा फोल्ड करते हुए आगे पीछे करते हुए धीरे धीरे सिलाई लगाना है। देखिए, यहाँ तक हो गई पीको। आपको कपड़े को थोड़ा सा टाइट पकड़ना है जिससे हमारा टाँका सही तरीके से लगे। आप पहले पुराने कपड़े पर ट्राई कीजिए। धीरे धीरे प्रैक्टिस करने पर आपसे 3-4 बार में सफाई से पीको करते आने लगेगी। देखिए, कोई भी काम करने में पेशेंस तो रखना पड़ता है। पेशेंस रखिए और धीरे धीरे पीको कीजिए इस तरह। देखिए, हमारी पीको एकदम मशीन की तरह आ रही है जैसे पीको वाली मशीन से आती है। देखिए किस तरह से हमारी पीको हो रही है। कई बार हमें साड़ी दुपट्टे के अलावा भी कई कपड़ों पर पीको करने की ज़रूरत पड़ती है, जैसे बच्चों की फ्रॉक वगैरह, स्लीव्स वगैरह पे। तो आप आसानी से अपने घर पर सिंपल सिलाई मशीन से पीको कर सकते हैं। आप ऐसे धीरे धीरे फोल्ड करते जाइए और टाँके लगाते जाइए ऐसे। देखिए, देखिए कितनी सुंदर पीको हो रही है।
आखिरी में एक बार पक्की सिलाई लगा दें जिससे धागा ना खुले। देखिए कितनी सुंदर पिक हुई है, एकदम मशीन की तरह। सो फ्रेंड्स, अगर आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, कमेंट करके ज़रूर बताइए और फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर कीजिए। थैंक यू।